आंध्र प्रदेश में गोदावरी नदी के पार बाइसन पहाड़ों में रहने वाली ये जातियां रामायण की वानर सेना को अपना पूर्वज मानती है। 21वीं सदी का भारत इन्हें कहीं रास्ते में ही छोड़ आया। नतीजा, कभी भी कुपोषण, मलेरिया, खून की बीमारियां इन्हें मौत के मुंह में ढकेल देती और ये देखते ही रह जाते। सिविल सर्वेंट PKS माधवन, एक सफेद पोश नौकरी, सरकारी बंगला, एक खूबसूरत भविष्य। इस इलाके की सबसे पिछड़ी जातियों पर रिसर्च करने यहाँ पहुंचे। रिसर्च पूरी होते ही इन्हें मिलती डॉक्टरेट की डिग्री। लेकिन इन जातियों की हालत ने PKS माधवन को हिला दिया। थीसिस के पन्ने फाड़ कर फेंक दिए, नौकरी छोड़ दी और यही बस गए ताकि इन आदिवासियों की उंगली थाम सभ्यता से इनका मिलन करवा सके। In 1983, I was stuck in a village called Kakasam, and morning in a floods. And morning I was seeing a mother and child dying terribly, and none of us could help us anything. So people want some sort of a medical treatment, but it is understood that no hospital can be reached there or any doctor can come and ever sit माधवन की मदद करने आगे आई डॉक्टर्स और नर्सेज की एक मंडली। एक पहाड़ से दूसरे पहाड़, छोटी छोटी बीमारियों से जब लोग मुक्त होने लगे तो शुरुआत में आपसी विश्वास की। In the beginning, they were not so much keen in taking a treatment from our doctor because of stethoscope and breath and all those things, injections especially. Then what I did is I created health workers from the village, shown among them. आज इस आंदोलन की धुरी हुई ये नाव, दरअसल ये नाव एक चलता फिरता हॉस्पिटल है। एक डॉक्टर, 8 नर्स और इलाज के लिए जरूरी सामान। हर रोज ये हॉस्पिटल निकलता है अपने मरीजों का इलाज करे। जिस गांव से भी इशारा मिले तो मायने साफ है कि गांव में किसी को इलाज की जरूरत है। बहुत सी बीमारियों का इलाज तो यहीं पर हो जाता है, बाकियों को शहर के अस्पताल में ले जाया जाता है। यहाँ की 80 जातियों और 1,80,000 लोगों के लिए ये नाव वो वरदान है जो ये मौत के मुंह से खींच रखते हैं। And thousands of people could survive with checks. And from outbreak of the epidemic, I feel most happy in my life that I have done something to my life is the children.